हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, हम लोगों ने वॉवल ए के 2 साउंड्स पढ़े थे, ए बी एंड ए टी। मगर हम लोगों ने आज के वीडियो में नई साउंड भी पढ़ी, ए एम एम। तो हम लोगों ने जो वीडियो देखा था पहले, उसमें हम लोगों ने ए एम साउंड के वर्ड्स पढ़े थे। सबसे पहले हम उन वर्ड्स को एक बार रिवाइज करेंगे। उन वर्ड्स को आप मैम के साथ साथ और मैम के बाद भी रिवाइज करेंगे, बहुत अच्छे से और धीरे धीरे और आराम से। बी ए एम बैम, बी ए एम बैम, बी ए एम बैम, डी ए एम डैम, डी ए एम डैम, एच ए एम हैम, एच ए एम हैम, जे ए एम जैम, जे ए एम जैम, पी ए एम पैम, पी ए एम पैम, आर ए एम रैम, एस ए एम सैम, आर ए एम रैम, एस ए एम सैम, वाई ए एम यैम, वाई ए एम यैम। बहुत अच्छे से पढ़ा आप लोगों ने। अब हम लोग कुछ और वर्ड्स पढ़ लेंगे, उसके बाद हम लोग अपनी वर्कशीट सॉल्व करेंगे। मैम ने सुबह आपको वीडियो और वीडियो के साथ वर्कशीट दी थी, उसे आपने अपनी कॉपी पे सॉल्व भी किया होगा, मगर आज मैम आपको उसी वीडियो की सॉल्व वर्कशीट देंगी। अगर आपसे कहीं मिस्टेक हुई है तो आप उसे सही कर सकते हैं। चलिए अब हम थोड़ा आगे पढ़ते हैं। डी ए एम डैम, डी ए एम डैम, एच ए एम हैम, एच ए एम हैम, जे ए एम जैम, जे ए एम जैम, आर ए एम रैम, आर ए एम रैम, वाई ए एम यैम, वाई ए एम यैम, सी एल ए एम क्लैम, सी एल ए एम क्लैम, ई एक्स ए एम एग्जाम, ई एक्स ए एम एग्जाम, जी आर ए एम ग्राम, जी आर ए एम ग्राम, एस सी ए एम स्कैम, एस सी ए एम स्कैम, एस सी ए एम स्कैम, एस एच ए एम शैम, एस एच ए एम शैम, एस एच ए एम शैम, एस एल ए एम स्लैम, एस एल ए एम स्लैम, एस डब्ल्यू ए एम स्वैम, एस डब्ल्यू ए एम स्वैम, टी आर ए एम ट्रैम, टी आर ए एम ट्रैम। ओके, इतने रीडिंग करने के बाद अब हमारे सामने वर्कशीट नंबर 1 है। ओके, ट्रेस द वर्ड्स ऑफ एम साउंड वर्ड्स। हम देख रहे हैं कि हमारे सामने जो वर्कशीट है उस पर मैम ने कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं जिनकी साउंड एम है। हमें एक एक करके वो शब्द रीड करने हैं, उनकी स्पेलिंग्स पढ़नी है, उनकी साउंड बोलनी है, उसके बाद उनको लिखना है। सी ए एम कैम, सी ए एम कैम, सी ए एम कैम, डी ए एम डैम,
D-A-M, dam, D-A-M, dam. J-A-M, jam, J-A-M, jam, J-A-M, jam. अब आप देख रहे होंगे मैम ने 3 वर्ड्स कंप्लीट कर दिए हैं और उसका सॉल्व आपके सामने है। ठीक इसी तरह से हमें बाकी भी सॉल्व करनी है। चलिए करते हैं। R-A-M, RAM, R-A-M, RAM, R-A-M, RAM. Y-A-M, yam, Y-A-M, yam. S-A-M, Sam, S-A-M, Sam, S-A-M, Sam. B-A-M, bam, B-A-M, bam. H-A-M, ham, H-A-M, ham. E-X-A-M, exam, E-X-A-M, exam. M-A-M, ma'am, M-A-M, ma'am. अब आपने देखा बच्चों किस तरह से पूरी वर्कशीट सॉल्व करनी है। अब आप अपनी करी हुई वर्कशीट को देखिए और मैम की सॉल्व की हुई वर्कशीट को देखिए। उसमें देखिए कहाँ पे गलती है। अगर गलती नहीं है तो बहुत अच्छी बात है। 10 आउट ऑफ 10 मार्क्स मेरी तरफ से आपको। अगर कोई मिस्टेक है तो भी डिसअपॉइंट होने की ज़रूरत नहीं है। आप उसको इरेज कर लीजिए और बार बार प्रैक्टिस से वो आपको आ जाएगा। ओके, अब हम इसके आगे सेकंड वर्कशीट सॉल्व करेंगे। ओके, सेकंड वर्कशीट, fill in the blanks with AM sound words। आप देख रहे हैं आपके सामने मैम ने कुछ वर्ड्स लिखे हैं और फिलअप करने के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है। अब आपको क्या करना है, आपको उसको फिल करना है। किस चीज़ से फिल करना है? जो आज का हमारा टॉपिक है, जो आज हम साउंड पढ़ रहे हैं, एम से। और हम आपको ये भी बताएंगे जब हम उस लेटर के आगे एम लिखते हैं तो उसकी फुल साउंड क्या निकलती है। C-A-M, कैम्प, D-A-M, डैम, J-A-M, जैम, R-A-M, रैम, Y-A-M, yam, P-A-M, pam, S-A-M, sam, B-A-M, bam, H-A-M, ham, M-A-M, ma'am, E-X-A-M, exam, S-W-A-M, swam, S-L-A-M, slam, G-L-A-M, glam, C-L-A-M, clam, C-R-A-M, cram, G-R-A-M, gram, S-H-A-M, sham, T-R-A-M, tram, W-H-A-M, wham। देखा बच्चों किस तरह से ये एक्सरसाइज हमें सॉल्व करनी है। मैंने आपको वर्कशीट 1 भी बता दी, वर्कशीट 2 भी बता दी। अब आप टैली करिए। अगर उसमें कोई मिस्टेक होती है तो आप उसे इरेज करिए और करेक्ट करिए। उसके बाद स्कूल खुलने पर मैं आपकी कॉपीज़ को चेक करूँगी। ओके, तब तक आप लोग सब लोग अपना ध्यान रखिए, घर में रहिए। बाय बाय।